तारे गर्दा उखड़ी। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैंने कहा आपको बता दूं कोटा रशियन मार्केट के 3 पार्ट्स में वीडियो आएंगे, जिसमें आपको लैपटॉप, कैमरा, मोबाइल एसेसरीज़, व्लॉगिंग एसेसरीज़ और LCD वगैरह सब कुछ देखेंगे, जिसके लिए आपको वेट करना होगा। और बाकी आपके आसानी के लिए मेरे एक दोस्त ने वेबसाइट बनाया है usesaman.com, जहाँ पर आपको ये रूसी मार्केट के सब सामान मिलेंगे। लैपटॉप, कैमरा, मोबाइल एसेसरीज़, व्लॉगिंग एसेसरीज़, LCD, कारागरी सामान सब कुछ मिलेगा आपको, जिसके लिए आपको विज़िट करना होगा usesaman.com। सब ख़रीद लो। जब तक आप बाकी वीडियो देखें। ये 8,000 रुपये हैं। ओलंपस कंपनी है, 420D है, बड़ा लेंस। ये आपको 12,000 रुपये मिलेगा निकॉन है जी। ये 31D है, 25,000 रुपया। ये 550D कैनन है, न्यू है, आपको मिलेगा 29,500। ये आपको 1200D है, 30,000 रुपये का मिलेगा। ये 600D है, आपको मिलेगा 34,500। ये 500D आपको मिलेगा 27,000 रुपया। ये बड़ा लेंस है, आपको सिर्फ लेंस मिलेगा 15,000 रुपये का, 75-300 mm। हाँ, ये 1300D है, बड़े लेंस में आपको मिलेगा 36,000 रुपया। ये 350D आपको मिलेगा 14,000। ये 1100D आपको बड़े लेंस में मिलेगा 30,000 रुपया। ये वो निकॉन से बॉडी है 4,000 रुपया। यह पेनफेक्स है 8,000 रुपया। वो पेंटेक्स कंपनी है, वो 12,000 रुपया। लेंस ये 4,000 रुपया का है। ये योंगनो कंपनी का है, 35। वो निकॉन लेंस है 50 mm, मेड इन जापान है, 9,000 रुपया का है। ये सोनी का लेंस है 6,000 रुपया का। वो 15,000 रुपया का, 200। हाँ हाँ, वो 6,000 रुपया का निकॉन का है। वो 14,000 रुपया कैनन का है। ये 700D बड़े लेंस में आपको मिलेगा 50,000 रुपया का। ये लेंस सिर्फ 15,000 रुपया का। ये 13,000 रुपया का है। ये आपको मिलेगा 45,000 रुपये का, न्यू है। ये आपको मिलेगा 45,000 रुपये, सिर्फ बॉडी है। यूज में या न्यू है? ये तो ये से फिलहाल फिर न्यू ये पड़े हुए हैं। ये मतलब यूज के रेट? हाँ, यूज़ के रेट न्यू भी पड़े हुए हैं। बस न्यू की बताते जो ऐसे यहाँ से। ये 800D है 85,000 रुपया। और 700D है 55,000 रुपया। और 650 45,000 रुपया, 1200 35,000 रुपया, 1300 40,000 रुपया, 550 40,000। ये निकॉन 7100 आपको मिलेगा 65,000 रुपया, सिर्फ बॉडी। 60D आपको 65,000 रुपया कैनन का है, वो न्यू है। 5100D 35,000 रुपया। ये न्यू है सर? हाँ, ये न्यू लेंस है, फिर आपको मिलेगा 18,000 रुपया। कैनन की लेंस लाइन से बताया आप? ये सेम टू सेम एक। ये ट्राइपॉड है, एक ये छोटा वाला 1500, ये 1800, वो 3,000 रुपया। अस्सलाम वालेकुम। ये जापानी ट्रे, ऑटोमेटिक ट्रे 15,000 रुपये, по 15,000 रुपये ओमस्ता, по 20,000 रुपये ओमस्ता, по 25,000 रुपये ओमस्ता। مختلف ریټونه دي د دې د زورور شی دي، ښه شی دي دا. اور دغه چې دی دغه هم ښه هیټر دی، جاپانی هیټر دی، دا په 50,000 روپۍ دی. یو یې دا هیټر دی، دا په 55,000 روپۍ دی، دا په 55,000 روپۍ دی. 15 کال ګیس والا دی، 15 کاله ګارنټي ده.
دا کشنی ټران دا په 20 هزار په 25 هزار پی کم یو دا والا دا په 80 هزار پی دی دا دا اتوماتیک جاپانی دی په کم گیس لگیش زورور شی دی دا सारा जापानी है 5 साल गारंटी भी है इसका। अभी बॉर्डर से जो बंद हुआ है ये सामान कैसे? बॉर्डर तो अभी बंद है, एक नट भी नहीं आता है। ये सामान आप कहाँ से? ये तो पिछला साल का पड़ा हुआ था। हाँ तो आपने वही रेट रखा हुआ है? नहीं, अभी मुख्तलिफ रेट है। अभी पिछला साल और रेट है था, अभी इस साल और रेट है। हाँ तारे गर्द उखड़ी ¿Cómo se llama?